Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम मिस्टर इलेक्ट्रॉनिक में खुश आमदीद। आज आपको ऑडियोनिक की क्लिपॉन ब्लूटूथ ठीक करने का बताएंगे। इसमें मसला ये आ रहा है कि इसकी जो केबल है ना, एक तो छोटी हो गई है, दूसरा इसका स्पीकर ऑन नहीं हो रहा, काम नहीं कर रहा। वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको समझ आ सके। चलते हैं जी वीडियो की तरफ। ये वाली नई हैंड फ्री है, इसको चेंज करेंगे। इसकी जो एक साइड है ना वो इस्तेमाल करेंगे नए में। चलते हैं जी, ये देखें जी, ये नई मैंने हैंड फ्री खोल ली है और इसकी ये दो जो साइडें हैं ना, ये देखिए आपको नज़र आ रही है, लंबाई भी पूरी है, इसकी लेंथ भी सही है। तो इसको काट के मैं इसके अंदर लगाऊंगा। इसको खोलते हैं। ये देखिए जी, खोलना इसको बहुत आसान है। ये नहीं, ये ओपन हो गई है, ये देखिए।